इपट साइड अधिक टाइट हो इपट साइड लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ रिलैक्स ऊपर बोल जाओ लंबा निश्वास ढीला छाड़ନ୍ତୁ बेक पूरा ढीला रिलैक्स सीधा सीधा लंबा निश्वास नियंतु बसिगले टे धर कौन आगू कर आगू कर आगू कर टाइट अच्छी एक्चुअली कल टे रिलैक्स लगुच तालू लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ रिलैक्स लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ ढीला छाड़ନ୍ତୁ ढीला छाड़ନ୍ତୁ ढीला छाड़ନ୍ତୁ ఇప్పుడు గుంజ మోర్ लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ लंबा निश्वास नियंतु छाड़ନ୍ତୁ पेट वाले सो जाए हाथ तलू चले गए टिके टाइट अच्छी ये जगह सकाल पुत्र आगे आस्ते कले रिलैक्स लगुच ना ना आगे पिके रिलैक्स आगुरी केति पेन थी आपनकर माने कौन असुविधा होता बेसी मोर माने राइट साइड टा पूरा माने अंटारो तो पूरा पेन जाम है कि रोतिला एबे टिके रिलैक्स हिला हां बेटी ठीक है ठीक है।